हेलो डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल अजीत स्टडी सेंटर। तो आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कंजंक्शन। तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक ध्यान से देखिए। हम लोग सभी जानते हैं कि कंजंक्शन जो है वो पार्ट्स ऑफ स्पीच का एक भाग है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि कंजंक्शन आखिर कहते किसको हैं। तो कंजंक्शन का हिंदी परिभाषा है, कंजंक्शन वे शब्द होते हैं जो दो शब्दों या दो वाक्यों को आपस में जोड़ देते हैं। यानी कि कंजंक्शन वैसे शब्द होते हैं जो दो शब्दों को या तो दो वाक्यों को आपस में जोड़ने का काम करते हैं। यानी कि कह सकते हैं कि कंजंक्शन जो है वो एक कोऑर्डिनेटर का काम करता है। इसका इंग्लिश डेफिनेशन है, कंजंक्शन आर वर्ड्स दैट आर यूज्ड टू ज्वाइन वर्ड्स, कॉमा ग्रुप ऑफ वर्ड्स और सेंटेंसेस। यानी कि कंजंक्शन वे शब्द होते हैं जो शब्दों को या शब्दों के समूह को या दो वाक्यों को जोड़ने का काम करते हैं, तो उसे कंजंक्शन कहते हैं। इसे हम लोग एग्जाम्पल्स से समझेंगे। पहला एग्जाम्पल है हमारा, सालू एंड अनु आर फ्रेंड्स। यहाँ पर देखिए सालू जो है एक वर्ड है और यहाँ पर अनु आर फ्रेंड्स ये जो है एक वाक्य है। तो सालू और अनु आर फ्रेंड्स, इसको ये जो शब्द है और ये जो वाक्य है इन दोनों को जोड़ने का काम कर रहा है एंड। तो एंड जो है यहाँ पर एक क्या हो गया, कंजंक्शन हो गया। ये जो एंड है यहाँ पर वो जोड़ने का काम कर रहा है इसको और ये वाक्य को, तो ये हो गया यहाँ पर कंजंक्शन। उसी तरह से यहाँ पर देखिए दूसरा वाक्य, कैट्स कैन क्लाइंब ट्रीज बट डॉग्स कैन नॉट। यानी कि बिल्लियां पेड़ पर चढ़ सकती हैं लेकिन कुत्ते नहीं चढ़ सकते हैं। यहाँ पर देखिए दो सेंटेंस हैं, कैट्स कैन क्लाइंब ट्रीज ये हो गया हमारा पहला सेंटेंस और डॉग्स कैन नॉट ये हो गया हमारा दूसरा सेंटेंस। अब ये जो दोनों सेंटेंस है इसको जोड़ने का जो काम कर रहा है वो बट कर रहा है। तो बट जो है यहाँ पर क्या हो गया, बट जो है वो कंजंक्शन हो गया। यहाँ पर हम देखेंगे कुछ लिस्ट ऑफ कंजंक्शन, यानी कि कंजंक्शन कौन कौन होते हैं उसका लिस्ट यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं। देखिए, बट, एंड, और, एट, बिकॉज, सो, देयरफॉर, दो, एज, बिफोर, आफ्टर, टिल, विल, अल्दाउ, व्हेन, अनटिल, इफ, सिंस, ये सभी जो है वो कंजंक्शन है। यानी कि ये जो कंजंक्शन है वो कोऑर्डिनेटर का काम करते हैं, यानी कि दो शब्दों या दो वाक्यों को आपस में जोड़ने का काम करते हैं, इसीलिए ये कंजंक्शन कहलाते हैं। अब हम कंजंक्शन से संबंधित कुछ सवाल को देखते हैं। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन है हमारा, अंडरलाइन द कंजंक्शंस। ये जो सेंटेंस आपको दिया गया है इसमें कंजंक्शन कौन है, यानी कि दो सेंटेंस को जोड़ने का काम कौन सा शब्द कर रहा है उसको अंडरलाइन करना है। देखिए फर्स्ट वाक्य है, आई डिडंट हैव ब्रेकफास्ट बिकॉज आई वॉज लेट फॉर स्कूल। यानी कि मैंने नाश्ता नहीं किया क्योंकि मुझे स्कूल के लिए देर हो रही थी। देखिए आई डिडंट हैव ब्रेकफास्ट ये हो गया हमारा पहला वाक्य और आई वॉज लेट फॉर स्कूल मुझे स्कूल के लिए देर हो रही थी, ये हो गया दो सेंटेंस, एक ये सेंटेंस और एक ये सेंटेंस। ये जो दोनों सेंटेंस है इसको जोड़ने का काम कर रहा है बिकॉज। तो ये जो बिकॉज है वो हो गया हमारा कंजंक्शन। सेकेंड सेंटेंस में देखिए, आई कांट बाय दैट टी शर्ट बिकॉज इट्स टू एक्सपेंसिव। यानी कि मैं उस टी शर्ट को नहीं खरीद सकता क्योंकि वह बहुत एक्सपेंसिव है, यानी कि बहुत महंगा है। तो यहाँ पर देखिए आई कांट बाय दैट टी शर्ट ये हो गया हमारा पहला वाक्य और इट्स टू एक्सपेंसिव ये दूसरा वाक्य हो गया। ये जो दोनों सेंटेंस है इसको जोड़ने का काम कर रहा है बिकॉज। तो बिकॉज जो है यहाँ पर कंजंक्शन हो गया।
थर्ड क्वेश्चन देखिए, मिस्टर ब्राउन विल कम टू द पार्टी इफ यू इनवाइट हिम। यानी कि मिस्टर ब्राउन पार्टी में आएंगे अगर तुम उन्हें इनवाइट करोगे। देखिए, मिस्टर ब्राउन विल कम टू द पार्टी ये हो गया पहला वाक्य, और यू इनवाइट हिम ये हो गया दूसरा वाक्य। ये जो दोनों वाक्य है इसको जोड़ने का जो काम कर रहा है, कोऑर्डिनेट करने का जो काम कर रहा है, वो कर रहा है इफ। तो इफ जो है वो कंजंक्शन हो गया। नेक्स्ट सेंटेंस है, य मॉस्क्यूटो इज वेरी डेंजरस अल्दो इट इज वेरी स्मॉल। यानी कि एक मच्छर बहुत खतरनाक होता है यद्यपि यह बहुत छोटा होता है। तो यहाँ पर देखिए, यह मॉस्क्यूटो इज वेरी डेंजरस ये हो गया पहला वाक्य, और इट इज वेरी स्मॉल ये हो गया दूसरा वाक्य। इन दोनों सेंटेंस को जोड़ने का काम कर रहा है अल्दाओ। तो अल्दाओ जो है ये कंजंक्शन हो गया। नेक्स्ट है 5 नंबर में, आई वॉन्ट टू डू वेल एट स्कूल सो आई ऑलवेज वर्क हार्ड। यानी कि मैं विद्यालय में अच्छा करना चाहता हूँ इसलिए मैं हमेशा कठिन परिश्रम करता हूँ। यहाँ पर देखिए, आई वॉन्ट टू डू वेल एट स्कूल और आई ऑलवेज वर्क हार्ड। यहाँ पर एक सेंटेंस ये हो गया और एक सेंटेंस हो गया ये। इन दोनों सेंटेंस को जोड़ने का जो काम कर रहा है वो कर रहा है सो, इसलिए यहाँ पर सो जो है वो कंजंक्शन हो गया। नेक्स्ट सेंटेंस है देखिए, रोहन डजंट ईट मीट और फिश बट ही लाइक्स वेजिटेबल्स। रोहन मांस और मछली नहीं खाता है लेकिन वह वेजिटेबल पसंद करता है। यहाँ पर देखिए, रोहन डजंट ईट मीट और फिश ये हो गया पहला वाक्य, और ही लाइक्स वेजिटेबल्स ये हो गया दूसरा वाक्य। इन दो सेंटेंस को जोड़ने का काम कर रहा है बट, इसलिए बट जो है वो कंजंक्शन हो गया। नेक्स्ट है हमारा 7 नंबर में, ही इज पुअर बट ऑनेस्ट। यहाँ पर देखिए, ही इज पुअर यानी कि वह गरीब है लेकिन ईमानदार है। ही इज पुअर एक सेंटेंस हो गया और ऑनेस्ट जो है एक शब्द हो गया। ये देखिए, ये सेंटेंस और ये शब्द को जोड़ने का काम कर रहा है बट, तो बट जो है ये कंजंक्शन हो गया। नेक्स्ट है 8 नंबर में, मोहन इज रिच वाइल हिज ब्रदर इज पुअर। यानी कि मोहन अमीर है जबकि उसका भाई गरीब है। मोहन इज रिच हिज ब्रदर इज पुअर। ये देखिए, मोहन इज रिच पहला वाक्य और हिज ब्रदर इज पुअर ये हो गया दूसरा वाक्य। इन दोनों वाक्यों को जोड़ने का जो काम कर रहा है वो वाइल कर रहा है, इसलिए वाइल जो है वो कंजंक्शन हो गया। नेक्स्ट है, शी डिड नॉट वर्क सो शी फेल्ड। यानी कि वह परिश्रम नहीं की इसलिए वह फेल हो गई। शी डिड नॉट वर्क पहला वाक्य हो गया और शी फेल्ड दूसरा वाक्य हो गया। इन दोनों वाक्यों को जोड़ने का काम कर रहा है सो, इसलिए सो जो है वो कंजंक्शन हो गया। नेक्स्ट है 10 नंबर में, डोंट ओपन द डोर अनटिल आई टेल यू टू डू सो। यानी कि दरवाजा को तब तक मत खोलो जब तक कि मैं तुमसे ऐसा करने को ना कहूँ। तो यहाँ पर देखिए, डोंट ओपन द डोर पहला वाक्य हो गया, आई टेल यू टू डू सो दूसरा वाक्य हो गया। इन दोनों वाक्यों को जोड़ने का जो काम कर रहा है अनटिल कर रहा है, इसलिए अनटिल जो है वो कंजंक्शन हो गया। तो स्टूडेंट्स, आई होप कि आपको कंजंक्शन अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।